हाय एवरीवन। मैं आपको बताना चाहूँगा प्रिकॉशन फॉर कोविड। मैं और मेरा फ्रेंड, मेरा नेबर ही एक्चुअली, हम दोनों सेम डे को सिम्टम्स लगे और हमने टेस्ट कराया और हमारी रिपोर्ट पॉजिटिव आई, कोविड-19 पॉजिटिव। फिर थोड़ी सी नॉलेज लेने के बाद पता चला कि इसकी जो वैल्यू होती है 35 की एक सिटी वैल्यू होती है। अगर उस रेंज से अगर हमारा ऊपर होता है, इट मीन्स 35.1 भी है तो हमारी रिपोर्ट नेगेटिव आनी चाहिए। बट हमारी पॉजिटिव आई है, इट मीन्स हमारी वो 35 रेंज से नीचे है, 0 to 35, राइट। और जितना ज़्यादा कम होता है, ज़ीरो के जितना क्लोज होता है उतना ही रिस्क ज़्यादा होता है। तो हमारी अप्रॉक्स 15 to 19 के बीच थी। तो हम दोनों ने अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट किया। मैंने ज़्यादातर होम रेमेडीज़ पे कंसंट्रेट किया एंड मेरा जो फ्रेंड है अरुण, उसने डॉक्टर्स की मेडिसिन पे कंसंट्रेट किया, जिसमें कि उसने अपने 4 डॉक्टर्स स्विच किए, क्योंकि एक से आराम नहीं पड़ रहा था। सेकंड सेकंड नहीं तो थर्ड, थर्ड नहीं तो फोर्थ। तो उसने बहुत ट्राई किया और प्रिकॉशन भी लेता रहा, फ्रूट्स वगैरह भी लिए। बट मैंने क्या फॉलो किया, आई विल टेल यू। तो उससे पहले हमने 8 डेज बाद हमने फिर दोबारा कोविड को सैंपल दिया टेस्ट कराने के लिए, जिसमें कि उसकी वैल्यू आई है 22 और मेरी आई है 29। इट मीन्स वेरी किया, राइट। और उसके बाद हमने 3 दिन बाद फिर दोबारा टेस्ट कराया, बट मैंने डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया था। डॉक्टर ने जो मुझे बताया था, उसके डॉक्टर ने वो सिर्फ 2 दवाई थी वो जो फॉलो कर रहा था। बट हमने 3-4 दिन बाद फिर टेस्ट कराया दोनों ने साथ में, जिसमें कि मेरी रिपोर्ट जो थी 35 से ऊपर आई, उसकी वैल्यू, सिटी वैल्यू, और नेगेटिव, कोविड नेगेटिव मीन्स मुझे कोरोना के सिम्टम्स बिल्कुल नहीं थे। और 3 दिन तक अगर आपके अंदर कोरोना के सिम्टम्स नहीं रहते हैं, इट मीन्स 72 आवर्स के अंदर, तो आप उस टाइम अगर टेस्ट कराओगे 72 आवर्स के बाद, तो ऑब्वियसली आपकी पॉसिबिलिटीज़ है जो कोविड 19 है उसका आपकी रिपोर्ट नेगेटिव आए। और सेम डे मेरे फ्रेंड ने भी कराया था तो उसकी वैल्यू आई थी 28। इट मीन्स डिपेंड करता है व्हाट आर यू हैविंग इनटेक एज ए इनटेक, राइट। तो डिपेंड करता है कि आप क्या खा रहे हो, क्या रेमेडीज़ चला रहे हो, इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए आप क्या कर रहे हो, एंटीबॉडीज़ कितनी जल्दी आपके अंदर क्रिएट हो रही है। उसे क्रिएट होने के लिए जो आपका वायरस की कैपेसिटी है वो उस पर हावी होनी चाहिए। हमारी इम्यूनिटी वो कब होगी, जब इम्यूनिटी ज़्यादा होगी और वायरस कम हो गए। हम इस बात को ले लेते हैं, हमारी बॉडी के अंदर जैसे हमारे वायरस आया, वायरस आने के बाद इन्फेक्शन हुआ। इन्फेक्शन मीन्स नंबर ऑफ़ थीव्स, नंबर ऑफ़ चोर्स जो है वो बढ़ रहे हैं। फॉर एग्जांपल 10 है और हमारी एंटीबॉडीज़ ज़्यादा होनी चाहिए। एज अ पुलिस मान लेते हैं, लाइक एक शहर में अगर 10 चोर हैं तो 15 हमें पुलिस चाहिए। अगर ये ऐसे होता है, इट मीन्स ये चोर वहाँ पर चोरी नहीं करेंगे। इट मीन्स वो वायरस तो है, इन्फेक्शन तो है, बट उस बॉडी के अंदर कुछ भी अटैक नहीं करेंगे। बट अगर आपकी और जब ये आपकी पुलिस ज़्यादा हो जाती है तो इट मीन्स आपके नेगेटिव के चांसेस ज़्यादा होते हैं। पर ये मतलब नहीं है कि आप सही हो चुके हो। नेगेटिव आने के बाद भी आप एज अ वायरस कैरियर का काम करते हो। तो जब भी अगर आपकी नेगेटिव आ जाए तो ट्राई करें कि आप मास्क पहन के रखें और डिस्टेंस मेंटेन करके रखें। आइसोलेशन के बाद मैं भी आइसोलेट हुआ था 14 to 20 डेज, और मेरा फ्रेंड भी हुआ था, बट वो अभी भी आइसोलेट है, बिकॉज इट्स रियली वेरी पैथेटिक सिचुएशन वी हैव सफ़र्ड फ्रॉम। और बट ये सबसे अच्छी बात है, हमें हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ा, ना ही हमें ऑक्सीजन सिलेंडर लेना पड़ा, कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं, हमें मेडिसिन वगैरह के लिए इतनी भागदौड़ी नहीं करनी पड़ी। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरे भाई, मेरे बहनों, मेरे साथियों, कि प्लीज़ एंड प्लीज़ घर पे रहिए और जितना हो सके अपने इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करने की कोशिश करें। जिसके लिए मैंने क्या फॉलो किया था अपने इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये काढ़े के इंग्रेडिएंट्स हैं। जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स है ये है करेला। यहाँ पे मैंने एक करेला लिया है। अगर आपके जो करेले का साइज़ है वो छोटा है तो आप दो छोटे साइज़ के करेले ले सकते हो। ये है अदरक,
आप अदरक की क्वांटिटी अपने स्वाद अनुसार घटा बढ़ा सकते हो। यह आंवला, यहाँ पे ये एक आंवला लिया है, तुलसी के 4-5 पत्ते, गिलोय। अगर आपके पास ये वाला गिलोय अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पे गिलोय का रस यूज़ कर सकते हो। यह है कच्ची हल्दी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी अवेलेबल नहीं है तो आपके पास जो हल्दी पाउडर है आप उसको भूनकर यूज़ कर सकते हो। यह एक नींबू, इसको मैंने स्लाइसिस में कट कर लिया है। यह काली मिर्च और यह 4-5 लौंग। डन। मैं एक बार आपको दोबारा रिपीट कर देती हूँ। ये जो यहाँ पे मैंने मटेरियल यूज़ किया है, इस मटेरियल की हेल्प से आप 3 से 4 लोगों तक का काढ़ा प्रिपेयर कर सकते हो। तो फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स मैंने लिया है करेला। ये अगर आपका करेले का साइज़ मीडियम है तो आप 1 करेला ले सकते हो। अगर आपका छोटे छोटे करेले तो आप 2 करेले ले सकते हो। अदरक की 2 मैंने ये लिए, ये साइज़। आप इसको अपने स्वाद अनुसार घटा बढ़ा सकते हो। एक आंवला, तुलसी, गिलोय, कच्ची हल्दी, एक नींबू, 4-5 लौंग और 4-5 काली मिर्च। अब मैं आपको इसकी बनाने की विधि बताती हूँ। एक पैन में आपको 2 ग्लास पानी, यहाँ पे मैंने पैन में 2 ग्लास पानी डाल दिया है। अब 1 बाय 1 सारे इंग्रेडिएंट्स आपको इसके अंदर डाल देने हैं। करेला, अदरक आप कस के डाल सकते हो या आप इसके स्लाइसेस डाल सकते हो। मैं यहाँ पे अदरक को कस रही हूँ। यहाँ पे मैंने इतना अदरक यूज़ किया है। आंवला, तुलसी के पत्ते, गिलोय, कच्ची हल्दी को भी आप कस के इसके अंदर डाल सकते हो। भुनी हुई कच्ची हल्दी है, राइट? नींबू, लौंग और ये जो काली मिर्च है, या तो आप इसको पीस के डाल सकते हो या आप इसको साबुत भी डाल सकते हो। अब ये जो मैंने यहाँ पे 2 गिलास काढ़ा लिया है, ये काढ़ा आपको तब तक पकाना है जब तक कि 1 गिलास ना रह जाए, यानी कि हाफ क्वांटिटी ना रह जाए।